इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल फ़ोन का अलार्म का रिंगटोन कैसे चेंज कर सकते हैं। अगर आपको भी अपने मोबाइल फ़ोन के अलार्म का रिंगटोन चेंज करना है तो वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पर क्लिक करके सेटिंग को ओपन कर देना है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपको साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अगर ये वाला ऑप्शन आपको यहाँ पर नहीं दिखाई देता है तो ऊपर के साइड में सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं, ठीक है। तो हमको यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं। उसके बाद हमको स्क्रॉल करके नीचे आना है। जब आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए फ़ोन रिंगटोन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, नोटिफिकेशन रिंगटोन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है और यहाँ पर देखिए आपको अलार्म रिंगटोन का ऑप्शन दिखाएगा। तो हमको जो अलार्म रिंगटोन है इस पर एक बार क्लिक करना है, क्योंकि हम अपने अलार्म का रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर एक बार क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए बहुत सारा रिंगटोन दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारा रिंगटोन दिया गया है। अब आपको जो भी रिंगटोन सेट करना है बस आपको उस रिंगटोन पर एक बार क्लिक कर देना है। आप जैसे उस रिंगटोन पर एक बार क्लिक करेंगे तो वो रिंगटोन आपके अलार्म पर सेट हो जाएगा। हम आपको कुछ रिंगटोन प्ले करके भी दिखा देते हैं। तो दोस्तों आपने यहाँ पर देख लिया, यहाँ पर बहुत सारा रिंगटोन दिया गया है। बस आपको जो भी रिंगटोन चाहिए आपको उस रिंगटोन पर एक बार क्लिक कर देना है, तो वो रिंगटोन ऑटोमेटिक आपके अलार्म पर सेट हो जाएगा। इस तरीके से आप अपने अलार्म का रिंगटोन चेंज कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।